आराम से लेट जाएगा। ये पकड़ लीजिएगा, हाथ पकड़ लीजिएगा, ठीक सेट इधर रहेगा। सेट इधर रखिए, तो दिक्कत नहीं है, सेट इधर रखिए, दिक्कत नहीं होता है। ऐसे करेगा ये चीज़ पकड़, आप पकड़िए। थोड़ा पीछे यहाँ बैठिए, पैर सीधा यहाँ पे बैठिए, पैर सीधा गर्दन क्या रखिए, आप पूरी बंद करें। लेट नीचे पीछे घूम, गर्दन पे हाथ जैसे रखिए, जैसे फिर रखिए। कोई अंदर हाँ, अंदर रखिए, ठीक खड़े रहिएगा, पैर नहीं जाना, ठीक खड़े रहिएगा, कोई अंदर रखिए, बढ़िया। हाँ एक हाथ सीधा रखिए, हाथ नीचे कर दीजिए, गर्दन ऊपर। ये हाथ यहाँ रखिए कंधे में, एक हाथ एक ये वाला। बहुत दर्द रहता है। हाँ अभी ठीक है ना, अभी दर्द आ रहा है। ये जैसे ज्यादा देर 5 मिनट में कुछ ज्यादा से चलाना वगैरह सब रहता है ना, इसमें ज्यादा दर्द। वो कंधे से जो दबा था, लेटिएगा, गर्दन सीधा रखिए, गर्दन सीधा रहे, सारा शरीर सीधा रहे, हाथ से। ये इस पैर में कोई दिक्कत नहीं आता है? होता है। पैर ढीला रखिए, छोड़ देखे हैं, आइए देखिए, इसमें दिक्कत आता है ना, इस वजह से इसको जोड़ देती हूँ, छोटा बड़ा है ना, आराम से लेटी रहिए, एकदम लेटी रहिए आराम।
आप ना कुछ करिए, हमको करने दीजिए, आप आराम से लेटे रहिए, बस छोड़ दीजिए, पैर ढीला रहेगा, टाइट रखेंगे तो पकड़ा रहेगा ना, ढीला कर दीजिए। ढीला कर दीजिए, तुम छोड़ दो, लेट जाइए, लेट जाइए, लेट जाइए। ठीक है, पेट के बल, पेट के बल, गर्दन का जो दर्द था, कमर का, ठीक है। कब से परेशान थी आप? साल भर हो गया। साल भर से? हाँ। अभी सब बढ़िया है? ट्रीटमेंट लेने के बाद कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है।